मैरवा अस्पताल में स्वास्थ्यकर्मी ने खांसी बुखार वाले मरीज को लगा दिया कुत्ता काटने का सुई। वृद्ध पहुंचा मैरवा थाना। मैरवा सामुदायिक स्वास्थ्य केंद्र में गुरुवार की दोपहर 2 बजे अस्पताल की बड़ी लापरवाही सामने आई है। खांसी बुखार वाले वृद्ध मरीज कबीरपुर गांव निवासी दीनानाथ ठाकुर को कर्मियों ने कुत्ते के काटने का सुई लगा दिया है। इसकी जानकारी उस समय हुई जब वृद्ध मरीज का रिश्तेदार अस्पताल की पर्ची को देखा। उस पर साफ तौर पर कुत्ते का सुई लिखा गया है। इसकी भनक जब स्वास्थ्य कर्मियों को लगी तो पर्ची बदलने का प्रयास किया गया। तब तक वृद्ध अपने रिश्तेदार के साथ मैरवा थाना पहुंचकर आवेदन देकर जांच की गुहार लगाया है। इस संबंध में थानाध्यक्ष ने बताया कि आवेदन मिला है, मामले की जांच की जा रही है। वहीं इस संबंध में प्रभारी चिकित्सा पदाधिकारी डॉक्टर रवि प्रकाश ने बताया कि मामला संज्ञान में आया है, जांच की जा रही है। फिर वो पर्ची बदले का प्रयास कैल तो हमें तो कैसे हुआ वजह से हॉस्पिटल से निकल के आके अब बड़ा बाबू के लगे आयल बन जा एक विषय में एगो आवेदन देवे कि एकरा के जांच करके उचित कार्रवाई कइल जाए। का चाहतन कि रोवा साथे हॉस्पिटल के लोग लापरवाही कइले बा, बहुत लापरवाही कइले बा, जान के साथे खिलवाड़ कइले बावे। ठीक बा, और ई अच्छा बात नहीं है। ठीक बा, मान के चली कि डॉक्टर भगवान के रूप वाला आदमी विश्वास करके गइल और उइजा गइला के बाद से हर एक चीज में मनमानी बा। थाना में का करे आइल बनी? थाना में हम आइल बनी एकरा विषय में आवेदन देवे। अच्छा जी, बड़ा बाबू से एकरा विषय में बात विचार भइल। बड़ा बाबू मने कहनी है कि ठीक है, हम जांच उच करके जो भी होगा हम आगे मैंने आगे आपको हम बुलाएंगे। हम सब दे दिए हैं। जी, जिला के पुलिस पदाधिकारी से का मांग करे था? मांग हमरा यह बावे कि एक बार मान के चली कि खाली हमारे ला बात नहीं है। मान के चलिए आज हम चुप बैठे हम यही ऐसी बहुत सब आदमी के साथ में लापरवाही हो, तो हम चाहते हैं कि लापरवाही कम हो और भी उचित कार्रवाई बतन कार्रवाई हो। मानव तरीका के सरकारी हॉस्पिटल जन मैरवा के बाबू में लापरवाही होता है। मैरवा के हॉस्पिटल में भी लापरवाही बा, सब जगह लापरवाही बा, जितना सरकारी स्कूल बावे हॉस्पिटल बा सब जगह लापरवाही। अच्छा जी, अपन परिचय बताई। हमार नाम है चंदन ठाकुर। हमारे घर है करो